हेलो दोस्तों, मैं राहुल आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आरजे टेक्निक्स पे। दोस्तों आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं ऑनर 9 लाइट की। तो जल्दी से इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम। तो चलिए शुरू करते हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इस लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही साथ इस बेल के आइकन को दबाना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको हमारे नए वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे जो भी मैं नए अपलोड करूंगा। तो फ्रेंड बॉक्स की बात करें, बॉक्स बिल्कुल ही सिंपल है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं स्काई कलर का बॉक्स है। फ्रंट की तरफ में ऑनर 9 लाइट लिखा हुआ मिल जाएगा, उसके अलावा कुछ भी नहीं है। इस साइड में कुछ नहीं है, इस साइड में कुछ नहीं है। और नीचे की तरफ बात करें तो यहाँ पर क्या क्या यूनिट वगैरह है वो लिखा गया है और साथ साथ यहाँ पर प्राइसिंग मेंशन की गई है। ये जो प्राइसिंग है 13,999 रुपये मेंशन की गई है। मैंने जो लिया है वह 3GB 32GB वाला वेरियंट और ये मुझे पड़ा है 10,999 रुपये का। और 4GB 64GB वाला वेरियंट आपको 14,999 रुपये देना पड़ेगा। और यहाँ पर जो है कलर मेंशन किया गया है ब्लू कलर का, मैंने जो है ऑर्डर किया है। और पीछे तरफ स्पेसिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पर आपको 4 कैमरा मिलता है, फ्रंट में आपको 2 और बैक में 2, जो कि है 13+2 का कॉम्बिनेशन। जी हाँ फ्रेंड्स, और ऑनर का फुल व्यू डिस्प्ले मिल जाता है, 2.5D कर्व ग्लास दिया गया है। और यहाँ पर ऑक्टा कोर प्रोसेसर दिया गया है जो कि 4 कोर काम करता है 2.36 गीगाहर्ट्ज पर और 4 कोर काम करता है आपका 1.7 गीगाहर्ट्ज पर। और यहाँ पर ऑनर का खुद का चिपसेट है जो कि है Kirin 659 का। जी हाँ फ्रेंड्स, और यहाँ पर जो एंड्रॉइड आपको ऑपरेटिंग सिस्टम मिलता है वो है 8.0 ओरियो का। और यहाँ पर EMUI यानी कि कस्टम स्किन मिलता है ऑनर का लेटेस्ट 8.0 का। और जो स्क्रीन साइज है वो है 14.4 सेंटीमीटर फुल HD डिस्प्ले जो कि 18:9 में आपको मिलेगा। और यहाँ पर जो आपको जियो वोल्टी भी सपोर्ट करता है। फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है, 3000 mAh की बैटरी दी गई है जो कि काफी अच्छी बात है। अब जल्दी से बॉक्स को ओपन कर लेते हैं और देख लेते हैं फोन कैसा दिखता है। तो यहाँ पर मैंने सील को पहले से ही ब्रेक करके रखा था, तो यहाँ पर मैंने बॉक्स को ओपन कर लिया। और सबसे पहले जो है हमें फोन देखने को मिलता है, तो फोन को रखते हैं साइड में। पहले जो है बॉक्स कंटेंट देख लेते हैं। तो यहाँ पर आपको सिम इजेक्टर टूल मिल जाता है, तो ये जो है अलग तरीके का कुछ पैकिंग है जैसे कि आप यहाँ पर देखते हैं। और यहाँ पर आपको क्विक स्टार्ट गाइड मिलता है और साथ साथ एक केस मिल जाता है। तो केस की बात करें, ये जो है प्लास्टिक केस आपको दिया गया है। जी हाँ फ्रेंड्स, कोई सिलिकॉन केस नहीं है, प्लास्टिक केस है। तो कुछ इस तरीके से आपको केस देखने को मिलता है। तो केस को भी रखते हैं साइड में। और यहाँ पर जो आपको चार्जर मिल जाता है। चार्जर की रेटिंग की बात करें तो यहाँ पर आपको मिलता है 5 वोल्ट 2 एम्पेयर का। जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे 5 वोल्ट 2 एम्पेयर। तो इसे भी रखते हैं साइड में। और यहाँ पर आपको माइक्रो USB केबल मिल जाता है डेटा सिंकिंग और चार्जिंग के लिए। तो बॉक्स को रख देते हैं साइड में और आते हैं अपने फोन की तरफ। तो फ्रेंड्स फोन यहाँ पर कुछ इस तरीके से दिखता है जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर जो आपको 18:9 का डिस्प्ले मिल जाता है, ब्लू कलर काफी अच्छा लगता है। और फोन यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं फुल ग्लास बॉडी का है जो कि काफी आपको अच्छा लगेगा। और यहाँ पर जो स्टिकर को मैं ऐसे हटा लेता हूँ तो फ्रेंड्स देख सकते हैं कितना शाइन कर रहा है। और ये जो है हाथ में आपको कितना बढ़िया लगता है। आप जो है अगर इससे बाय करेंगे तो आप खुद समझ पाएंगे। जहाँ फ्रेंड्स काफ़ी खूबसूरत लगता है लुक वाइज में, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। थोड़ा बहुत जो है यहाँ पर फिंगरप्रिंट कैच करता है, पर यहाँ पर जो आपको स्क्रैच नहीं मिलेगा क्योंकि यहाँ पर ऑनर ने बताया इस पर कुछ कोटिंग वगैरह किया गया है जिससे ये स्क्रैच रेजिस्टेंस है। तो फ्रेंड जल्दी से इसे बूट कर लेते हैं और आपको जो एक फिजिकल ओवरव्यू दे देते हैं। फिजिकल ओवरव्यू की बात करें तो फ्रंट की तरफ में आपको डुअल कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा, 13+2 का ईयर स्पीकर दिया गया है और यहाँ पर सेंसर भी आपको देखने को मिल जाता है। फ्रंट बॉटम की बात करें तो यहाँ पर आपको ऑन स्क्रीन नेविगेशन बटन देखने को मिलेगा और नीचे आपको जो है ऑनर की ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगी। लेफ्ट हैंड साइड की बात करें तो यहाँ पर आपको सिम ट्रे दिया गया है जो कि एक हाइब्रिड सिम ट्रे है। आप जो है एक टाइम पे एक सिम कार्ड और एक मेमोरी कार्ड इंसर्ट कर सकते हैं या फिर 2 सिम कार्ड इंसर्ट कर सकते हैं। राइट हैंड साइड की बात करें तो यहाँ पर जो आपको वॉल्यूम बटन और पावर बटन देखने को मिल जाएगा। नीचे की तरफ बात करें तो यहाँ पर आपको जो है माइक्रो USB पोर्ट दिया गया है, डेटा सिंकिंग और चार्जिंग के लिए स्पीकर दिया गया है, 3.5mm ऑडियो जैक दिया गया है, प्राइमरी माइक देखने को मिल जाता है। ऊपर की तरफ बात करें तो यहाँ पर कुछ भी नहीं दिया गया। और पीछे की तरफ बात करें तो यहाँ पर भी आपको डुअल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है 13+2 का। और यहाँ पर सेकेंडरी नॉइस कैंसिलेशन माइक दिया गया है, फ्लैश दिया गया है, फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया और नीचे की तरफ जो आपको ऑनर की ब्रांडिंग दी गई है। और यहाँ पर जो है ग्लास बॉडी होने के बावजूद जो है ये फोन में काफी फील में अच्छा है। साथ साथ यहाँ पर जो आपको 2.5D कर्व मिलता है दोनों तरफ जो कि मुझे हाथ में काफी अच्छा फील देता है। और साइड में जो आपको मेटल देखने को मिल जाता है और ये फोन काफी हल्का है और यहाँ पर जो आप इसे एक हाथ से काफी अच्छे तरीके से नेविगेट कर पाएंगे जो कि काफी अच्छी बात है।
तो फ्रेंड्स फोन जो है बूट हो चुका है, जैसे कि आप यहाँ पर देखते हैं। बूट होने के बाद कुछ इस तरीके से आपको नजर आएगा। यहाँ पर जो है गूगल का फोल्डर बनाया गया और यहाँ पर आपको सारे गूगल के वो एप्लीकेशन मिल जाते हैं जो कि आपको नॉर्मली फोन में देखने को मिलता है। साथ साथ यहाँ पर जो है आपको और भी एप्लीकेशन वगैरह देखने को मिलते हैं, जैसे कि ऑनर के कुछ एप्लीकेशन वगैरह मिलते हैं। आप चाहें तो इन्हें इंस्टॉल भी कर सकते हैं, जो कि काफी अच्छी बात है। आपको जरूरत है तो रखिए, वरना अनइंस्टॉल कर दीजिए। साथ साथ यहाँ पर गेम वगैरह भी इंस्टॉल मिलते हैं, आप इन्हें भी जो है अनइंस्टॉल कर सकते हैं। और यहाँ पर कुछ एप्लीकेशन वगैरह भी जो है आपको प्री इंस्टॉल मिलते हैं, जैसे फेसबुक, इंस्टाग्राम और मैसेंजर, यूसी न्यूज़। तो आप इन्हें भी चाहें तो रख सकते हैं या फिर अनइंस्टॉल कर सकते हैं। तो यहाँ पर एक चीज मुझे अच्छा लगा, जो एप्लीकेशन आपको चाहिए वो रखिए, वरना अनइंस्टॉल कर दीजिए। साथ साथ यहाँ पर सेटिंग्स पे चलते हैं। सेटिंग्स पे जाने के बाद यहाँ पर सिस्टम पे आते हैं और यहाँ पर आते हैं अबाउट फोन में। तो यहाँ पर देखते हैं EMUI पे जो है ये कस्टम स्क्रीन पे रन कर रहा है, जो कि ऑनर का खुद का कस्टम स्क्रीन है और लेटेस्ट वर्जन है इसका 8.0.0, जो कि काफी अच्छी बात है। साथ साथ यहाँ पर एंड्रॉइड का भी जो है लेटेस्ट वर्जन दिया गया है, ओरियो का 8.0.0, जो कि मुझे काफी ज्यादा अच्छा लगा। CPU जो है Kirin 659 जो है ऑनर का खुद का दिया गया है। और यहाँ पर जो फोन स्टोरेज 32 GB में से जो है आपको 22.84 GB जो है फ्री मिलता है। और स्क्रीन साइज देखते हैं यहाँ पर लिखा गया है और यहाँ पर सिक्योरिटी पैच लेवल 1 दिसंबर 2017 का है। अब चलते हैं इसका मेमोरी को चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर मेमोरी में आ जाते हैं, तो यहाँ पर 32 GB में से आपको 22.84 GB जो है फ्री मिल जाता है। अब चलते हैं इसके जो है रैम में। तो रैम की बात करें तो यहाँ पर 3 GB में से आपको 1.45 GB जो है यूज मिलता है और 1.26 GB जो है आपको फ्री मिलता है फास्ट बूट में, जो कि काफी अच्छी बात है। और यहाँ पर मैंने जब इस फोन को बूट किया था तो फिंगरप्रिंट सेंसर को भी जो है सेट कर दिया था। तो एक बार चेक कर लेते हैं फिंगरप्रिंट सेंसर कैसा काम करता है। तो यहाँ पर मैंने लॉक किया और यहाँ पर टच किया और यहाँ पर ओपन, लॉक किया, टच किया और ओपन, देख सकते हैं। तो फिंगरप्रिंट सेंसर काफी ज्यादा फास्ट है। अब चलते हैं इसके कैमरा आइकॉन की तरफ। तो फ्रेंड्स कैमरा आइकॉन आपको कुछ इस तरीके से नजर आता है, जैसे कि आप यहाँ पर देखते हैं। यहाँ पर जो है आपको लेंस ब्लर का ऑप्शन मिलता है, वाइड एंगल लेंस मिल जाता है। साथ साथ यहाँ पर जो है आपको मोशन वाला ऑप्शन मिलता है, जैसे कि आप यहाँ पर देखते हैं मूव पिक्चर एनेबल का। और यहाँ पर फ्लैश का ऑप्शन मिलता है और यहाँ पर कैमरा स्विच का ऑप्शन मिलता है। और इस साइड में स्वाइप करेंगे तो सेटिंग्स वगैरह खुल जाता है, जैसे कि आप यहाँ पर देखते हैं। और यहाँ पर इस साइड में स्वाइप करेंगे तो यहाँ पर आपको फोटो, प्रो मोड, वीडियो, यहाँ पर काफी सारे आपको मोड वगैरह, वाटरमार्क वगैरह दिया गया है। और चलते हैं इसके फ्रंट कैमरा की तरफ। तो फ्रंट कैमरा में भी आपको कुछ इसी तरह का जो है सेटिंग्स वगैरह मिल जाते हैं। यहाँ पर सिर्फ फ्लैश आपको नहीं देखने को मिलता है। और इस साइड में स्वाइप करते हैं तो यहाँ पर कुछ गिने चुने मोड्स आपको मिलते हैं। और इस साइड में स्वाइप करने के बाद जो है आपको सेटिंग्स वगैरह देखने को मिल जाता है, और जो कि काफी अच्छी बात है। तो यहाँ पर मैं जो है कैमरा के कुछ सैंपल्स वगैरह आपको दिखा देता हूँ, आप अपने हिसाब से अभी फिलहाल के लिए डिसाइड कर लीजिए। बाद में मैं जो है इसका एक फुल कैमरा रिव्यू लेकर आने वाला हूँ, तो आप मेरे चैनल के साथ जो है स्टे करके रहिएगा। और साथ ही साथ जो है यहाँ पर मैं इसका Mi A1 के साथ भी कंपैरिजन करूंगा, तो मेरे चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स जल्दी से आप जो है एक छोटा सा कैमरा ओवरव्यू देख लीजिए। तो फ्रेंड्स ये था Honor 9 Lite का एक छोटा सा अनबॉक्सिंग और रिव्यू। आशा करते हैं आप सभी को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर इस फोन से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन या फिर कोई भी क्वेरी हो, आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, मैं जरूर उसका रिप्लाई दूंगा। और फ्रेंड्स मैं जल्द ही इसके जो है कैमरा रिव्यू और Mi A1 के साथ एक कंपैरिजन वीडियो लाने वाला हूं, तो मेरे चैनल को जो है सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। साथ साथ इस वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं आपके साथ अगले वीडियो में एक नए कंटेंट के साथ। तब तक के लिए टाटा बाय बाय, और यूं ही हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और बने रहिए RJ टेक्निकल्स के साथ।